हेलो अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज मैं आप लोग को दिखाऊंगा कि आपके पास डिस्प्ले की जो कनेक्टर होता है वो कभी कभी खराब हो जाता है, तो उसको रिपेयर कैसे करें, वो भी सोल्डरिंग आयरन की मदद से। तो आप देख सकते हो मेरा पास दो यानी कि डिस्प्ले है, क्योंकि इसका खोल के मैं इसमें लगाऊंगा। तो आप वीडियो में लास्ट तक बने रहे और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। देख सकते हो किस तरह का मेरा डिस्प्ले का कनेक्टर जो टूटा हुआ है, इसको मैं रिपेयर करने वाला हूँ। तो आप वीडियो में लास्ट तक बना रहे, क्योंकि स्किप ना करें। क्योंकि मेरे पास है T12X, जो कि उसका टेम्परेचर जो है 260 से 70 तक लीजिएगा। उसके बाद इस तरह का सोल्डर आपको रख देना है। रखने के बाद थोड़ा सा इसमें पेस्ट लगाना है। इस तरह का आपको पेस्ट लगाना है थोड़ा सा। उसके बाद थोड़ा देर इस तरह का रखना है, चिमटा का मदद से आपको इसको निकाल लाना है। आप देख सकते हो कि क्लियरली ये रिमूव हो गया। अब इसको लगाने के लिए आपको सिंपली करना है कि इस डिस्प्ले को मैं साइड में रख देता हूँ। जिसका मैं खोल के लगाने वाला हूँ उसको भी ले लेता हूँ, और सेम उसी तरह आपको खोलना है। थोड़ा पेस्ट ले लेना है आपको। पेस्ट लगा देना, उसको थोड़ा देर रखना है। उसके बाद अब चिमटा का मदद से इस तरह का उठा सकते हो। अब देख सकते हो, तो मैं साइड में ले देता हूँ खराब वाला डिस्प्ले को। उसका बाद जो कनेक्टर वो मैं थोड़ा साइड में कर लेता हूँ। अच्छे करके यार। और उसके बाद थोड़ा पेस्ट लगा के इसको क्लीन कर दीजिएगा। कनेक्टर को जो पैड है इसको थोड़ा क्लीन कर दीजिएगा सोल्डर की मदद से। क्लीन करने के बाद अब सिंपल वही उसी तरह रखिएगा। उसका बाद कनेक्टर को सिर्फ उसका ऊपर रखना है। कनेक्टर रखने के बाद कुछ भी नहीं करना, आपको सिर्फ थोड़ा देर यहाँ में रखना है। वो ऑटोमेटिक आपका वो जिस जगह में कनेक्टर बैठना है वो उसी जगह में बैठ जाएगा। आप देख सकते हो जिस जगह में कनेक्टर था उसी जगह में बैठ गया है। तो उठा देता हूँ, और अगर किसी कनेक्टर में आपको डैमेज दिखता है तो फिर एक बार पेस्ट लगाकर डिसोल्ड कर दीजिएगा, हो जाएगा। थोड़ा बहुत मुझे दिखाई दे रहा है यहाँ में, तो मैं डिसोल्ड कर देता हूँ। अब देख सकते हो ये लग गया कनेक्टर। उसका मैं आपको दिखा देता हूँ जूम करके भी। अब दिखा देता हूँ, ये देखिए इसका जो कनेक्टर है प्रॉपर लग गया है। तो दोस्तों आज के लिए इतना है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। खुदा हाफिज।